और ये लास्ट पाइप यहाँ तक वेल्डिंग कर दिया। ओके, ये भी ओके है, ठीक है, वेरी गुड, अच्छा काम कर दिया आपने, क्या कर लिया। इसके ऊपर ये लास्ट वाल, इसके ऊपर ये टॉप फाइनल, यहाँ तक पाइप ख़राब था। कहते हैं जिस तरह सऊदी में नई चीज़ें लगती हैं, ये देखो कैसे वो वेल्डिंग, ये जुगाड़ लग रहे हैं और रिपेयरिंग और मेंटेनेंस हो रही है। ठीक है, चलो अब हम यहाँ से नीचे चलते हैं वापस। ओके।